अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, तो जो हमारी साउंड्स होते हैं हमारे हार्ट के, जो है ना, एबनॉर्मल साउंड्स के बारे में आज पढ़ेंगे हम। तो एबनॉर्मल साउंड जो है ना, किस तरह जो है ना वो प्रोजेक्ट होते हैं चेस्ट वाल पे, और किस तरह जो है ना ये वेंट्रिकल्स जो हैं, जो वाल जो होते हैं क्लोज किस तरह होते हैं, और कौन से वाल ओपन होते हैं, और कौन से जो वाल क्लोज होते हैं और कौन से एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस करते हैं, तो आज वो हम डिस्कस करेंगे इसमें। नॉर्मली जो होता है हमारी हार्ट के अंदर जो है ना वो चार चेम्बर्स होते हैं। कितने? चार चेम्बर्स होते हैं। ठीक है। दो एट्रिया के होते हैं, और जो है ना टू हमारे वेंट्रिकल के होते हैं, टू एट्रियम और टू वेंट्रिकल। और जो है नॉर्मली जो हमारे हार्ट के जो है ना फोर वॉल्स होते हैं। फोर वॉल्स को जो है ना हमारे दो, टू एट्रियो वेंट्रिकुलर होते हैं, और जो है ना टू एट्रियो वेंट्रिकुलर होते हैं, और टू जो है ना हमारे सेमी ल्यूनर वाल होते हैं। सेमी ल्यूनर वाल होते हैं वो। तो ये जो दो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल होते हैं वो हमारे जो होते हैं, ट्राइकस्पिड वाल हो गया, माइट्रल वाल हो गया। ये जो ट्राइकस्पिड वाल होता है ये हमें लेफ्ट साइड पे सुनाई देता है, कहीं पे लेफ्ट साइड पे सुनाई देता है। फोर्थ इंटरकॉस्टल जो स्पेस होती है ना, फोर्थ फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में ये हमारा साउंड सुनाई देता है। और जो माइट्रल वाल होता है वो हमारा जो होता है फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में, लेकिन वो जो है ना मिड क्लेविकल लाइन पे सुनाई देता है हमें, मिड क्लेविकल लाइन पे। तो ये हमारा जो है ना थोड़ा सा टू वेंट्रिकुलर, जो टू वेंट्रिकुलर वाल थे उनका जो साउंड प्रोजेक्ट होता है वो यहाँ पे चेस्ट वाल पे होता है। और जो हमारे टू सेमिलर वाल होते हैं वो उसका जो साउंड होता है वो प्रोड्यूस होता है हमारा सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में। लेफ्ट हो गया, और जो है ना राइट हो गया। एक लेफ्ट सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में, एक हमारा राइट सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में हमारा साउंड सुनाई देता है। अब लेफ्ट पे जो है ना कौन सा सुनाई देता है, वो हमारा जो होता है पल्मोनरी वाल होता है। ठीक है, वो सुनाई देता है। और जो राइट पे होता है वो हमारा एओर्टिक वाल सुनाई देता है, जैसे क्लोज होता है। तो ये हमारी जो है ना, अब देखिए नॉर्मली जो होते हैं लब डब साउंड होता है। क्या होता है? लब डब साउंड होता है, जिसको लब साउंड का दूसरा नाम होता है S1 साउंड। और जो दूसरा जो साउंड होता है डब, उसका दूसरा नाम है S2। तो ये जो नीचे लिखा हुआ है कि हमारा जो लब डब के जो बीच में जो पीरियड आता है वो कौन सा पीरियड आता है, वो हमारा सिस्टोल पीरियड आता है। क्या आता है? सिस्टोल पीरियड। अब सिस्टोल पीरियड जो है ना क्यों आता है, देखें कि लब जो होता है वो तो साउंड पहले ही ऑलरेडी जो है ना प्रोड्यूस हो गया है। क्या हो गया है? प्रोड्यूस हो गया है। कैसे प्रोड्यूस हुआ है? वो हमारे एट्रोवेंट्रिकल जो वाल हैं वो क्या है, वो क्लोज हो गए हैं, ताकि वो साउंड जो है एक प्रोजेक्ट हुआ है हमारे चेस्ट वाल पे। ठीक है। तो लब साउंड हमारा बना। अब जैसे जो है ना एट्रोवेंट्रिकल वाल क्लोज होते हैं तो हमारे जो वेंट्रिकल होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट करके ये जो है ना ब्लड को पुश आउट करते हैं, किसमें? एओर्टा में। किसमें? एओर्टा में ये जो है ना ब्लड को पुश आउट करते हैं। तो ये जो पुश आउट करना जो ब्लड होता है, ब्लड जो पुश आउट करना होता है एओर्टा, मतलब जो है ना वेंट्रिकल से हमारे जो एओर्टा में या हमारे जो है ना पल्मोनरी आर्टरी में, ये पुश करना होता है। इस पीरियड को कहते हैं सिस्टोल। उसके बाद जो है ना हमारा साउंड जो है ना एक किलो, जैसे जो है ना ये सिस्टोल पीरियड जैसे पुश आउट हो गया ब्लड, तो हमारा एक साउंड जो है ना प्रोड्यूस होता है, डब साउंड। डब साउंड किस तरह प्रोड्यूस है, क्योंकि सिस्टोल से, डब साउंड से पहले सिस्टोल जो पीरियड हो गया वो खत्म हो गया। डब साउंड कब जो है ना ये प्रोड्यूस होता है, जब हमारे एओर्टिक वाल और पल्मोनिक वाल जो है ना क्लोज होते हैं, तब जो है ना ये हमारे साउंड प्रोड्यूस होते हैं। तो सिस्टोल जो पीरियड होता है वो हमारे S1 और S2 के जो है ना दरमियान में आता है सिस्टोल। अब जो डायस्टोल होता है सेम इसी तरह, डायस्टोल जो होता है वो हमारा S2 और जो है ना S1 के दरमियान में आता है। S2 और S1 के दरमियान में आता है हमारा डायस्टोल। अब किस तरह आता है ये याद रखें कि वहां पे एक पहले क्या था, लब साउंड जो है ना क्लोज हुआ था, तब जो है सिस्टोल पीरियड हुआ था। अब जो है पहले क्या होगा, हमारा डब जो साउंड है, मतलब S2 जो साउंड है
वो क्या होगा, उसके जो वाल्स होते हैं, वाल होंगे वो जो है ना किलोज होंगे, वाल होंगे क्या होंगे, किलोज होंगे उनके। तो वो जो उनका साउंड हो गया हमारा डब हो गया, मतलब S2 साउंड हो गया। अब जो है जैसे ये क्लोज होता है तो हमारा जो एट्रिया होते हैं वो क्या होते हैं, रिलैक्स होते हैं। क्या होते हैं, एट्रिया क्या होते हैं, रिलैक्स होते हैं। तो हमारे जो वेंट्रिकल्स जो वाल्स होते हैं, एट्रियो वेंट्रिकल्स जो वाल्स होते हैं वो क्या होते हैं, ओपन होते हैं। तो ये जो ओपन होता है, ब्लड जो है इसमें वेंट्रिकल्स में क्या होता है, फिल होता है, वेंट्रिकल्स में फिल होता है ब्लड। ठीक है। तो ये वेंट्रिकल्स में ब्लड फिल होना, ये जो है हमारा पीरियड होता है डायस्टोल का। और एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड जो आ रहा है ये हमारा कहलाता है डायस्टोल पीरियड। तो डायस्टोल जो है मतलब पहले जो है ना, मतलब S1 साउंड के पहले ही ये जो है ना डायस्टोल पीरियड हमारा स्टार्ट होता है। तो इसको कहते हैं डब साउंड। मतलब डायस्टोल जो है किसके बीच में आता है, S2 और S1 के साउंड के बीच में जो है हमारा डायस्टोल आता है। फिर हमारे जो है ना S1 साउंड, मतलब हमारे जो एट्रो वेंट्रिकल वाल्स होते हैं वो क्लोज होते हैं। तो जो है ना ये साउंड इस तरह बनता है। तो ये थी हमारे जो है ना नॉर्मल साउंड्स की, मैंने आपको बताई कि किस तरह जो है ना ये होता है। अब जो है ना फर्दर जाएंगे, एबनॉर्मल जो साउंड्स होते हैं वो जो है ना किस तरह प्रोड्यूस होता है। वो ये हमारे थे नॉर्मल। सही है। तो अभी जो है ना हम डिस्कस करेंगे टू इस, ये जो है नॉर्मल साउंड्स के अलावा टू और जो हमारे साउंड्स होते हैं, टू और साउंड्स होते हैं, टू साउंड्स होते हैं जो कि एक नॉर्मल होते हैं। ठीक है। उस साउंड का जो नाम होता है, एक नाम होता है S3, एक का नाम होता है S4। एक का नाम होता है S3, एक नाम का क्या नाम होता है S4। तो ये जो नाम, ये जो साउंड्स होते हैं ये नॉर्मल साउंड्स के हट के साउंड्स होते हैं। ये जो है ना कैसे प्रोड्यूस होते हैं, ये देख रहे हैं कि ये जो लब साउंड है, ये जो लब पीरियड है और जो डब पीरियड है, इसमें कौन सा पीरियड आता है हमारा, सिस्टोल। ठीक है। अब जो लब डब टा जो है ये हमारा जो है ना S3 साउंड है। क्या है, S3 साउंड। ये किस तरह प्रोड्यूस होता है मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो है ना, देखें, लब तो साउंड जो है ना ये डब, फॉर एग्जांपल देखें, अब जो है क्या हो रहा है कि बिल्डर जो है हमारा, देखें ये जो हमारा वाल्स होते हैं, पल्मोनिक वाल और एओर्टिक वाल, पल्मोनिक वाल और एओर्टिक वाल, ये क्या है, क्लोज हैं। क्या है, क्लोज हैं। तो इनका जो है ना ऑलरेडी ये क्या है, क्लोज है, तो इनका जो ऑलरेडी साउंड जो है ना डब आ गया है। ठीक है। मतलब S2 साउंड गया है, आ गया है। अब जो है क्या है, एट्रिया जो है, एट्रिया क्या है, एट्रिया में ब्लड है। ये एट्रिया जो ब्लड जा रहा है किसमें जा रहा है, पेसफुली ब्लड जा रहे हैं हमारे किसमें, वेंट्रिकल में जा रहे हैं, पेसफुली वेंट्रिकल में जा रहा है। तो ये वैसे ब्लड जाएगा, तो ब्लड को जो है ना हमारे जो वेंट्रिकल्स की जो वाल्स होती हैं, ब्लड वेंट्रिकल की जो वाल्स होती हैं, उस वाल से जो ब्लड एट्रिया से आ रहा है वेंट्रिकल में, तो उस ब्लड में क्या होती हैं, हमारी वेव्स होती हैं। तो वेव्स जो होती हैं वो जैसे इन वाल को जो है ना टकराती हैं तो वो वाइब्रेट करती हैं। वाल क्या करती हैं, वाइब्रेट करती हैं। वाइब्रेट जैसे करेंगी तो एक जो है ना साउंड होता है इस तरह का, जिसका लब डब टा साउंड होता है। ये जो है S3 साउंड होता है। ये हमारा था S3 साउंड। तो ये एट्रिया से आ रहा है ब्लड, वेंट्रिकल की वॉल से जैसे जो वेव्स की तरह जो है वाइब्रेट करेगा, वाइब्रेट करके एक जो है साउंड प्रोड्यूस होता है S3 साउंड। तो उसका जो साउंड इस तरह सुनाते हैं, लब डब टा। अब ये जो साउंड है ये कहाँ पे जो है, मतलब जो है ना ट्राइकस्पिड जो हमारा वाल होता है नॉर्मली, वहीं पे ये जो है सुनाई देता है हमारे, ट्राइकस्पिड जो वाल होता है। अब ये जो S3 साउंड होता है ये हमारे नॉर्मल होता है किसमें, एथलीट्स जो होते हैं, जो रांदीगर होते हैं, उसका उसमें जो है ना ये S3 जो साउंड होता है नॉर्मल होता है। और जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उन उसमें उनमें भी जो है ये साउंड जो है नॉर्मल होता है। ये जो है ना वेंट्रिकल्स क्या करते हैं, एक्स्ट्रा ब्लड को क्या करते हैं, हैंडल करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, तो तब जो है ना S3 साउंड ये प्रोड्यूस होता है। ये एक तरह से देखा जाए तो S3 जो साउंड होता है ये जो है ना साइन होता है वॉल्यूम ओवरलोड की। इसकी वॉल्यूम ओवरलोड की जो है ना एक साइन होता है। जिस तरह जो है ना कंजेस्टिव हार्ट फेल्यूर होता है, कंजेस्टिव हार्ट फेल्यूर में क्या होता है कि हमारी जो हार्ट होती है वो सही तरह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती है, डोंट कॉन्ट्रैक्ट, डोंट प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट, वो जो है ना सही तरह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती।
हार्ट जो है हमारी सही तरह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती। ऐसा नहीं होता है कि हार्ट जो है कम्प्लीटली फेलियर होती है, सही तरह से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती है। कॉन्ट्रैक्ट ना करने की वजह से जो ब्लड जो हमारा एट्रिया से ज्यादा हमारे वेंट्रिकल में आता है। तो वेंट्रिकल में जैसे आता है, तो वो जो ब्लड होता है हमारा, जो वेंट्रिकल की वॉल्स हैं उसमें उससे जो है ना ये टकराता है। उन ब्लड वेव्स जो हैं वेंट्रिकल वॉल से जैसे टकराते हैं, तो एक जो है ना वाइब्रेट करती हैं वॉल्स। तो वो जो वाइब्रेट करना जो होता है वो साउंड थ्री होता है, उसको कहते हैं लब डब टा। तो ये था हमारा S3 साउंड। अब हम जो है ना पढ़ेंगे कि दूसरा जो साउंड है S4 जो साउंड होता है, S4 साउंड, ये किस तरह होता है। देखें कि मैंने आपको बताया कि डब जो साउंड पहले क्या था, कि अब जो है ना लब के डब के बाद, डब क्या है, क्लोज है, डब क्लोज है। अब जो है ना ये इस तरह हो गया टा लब डब, इस तरह साउंड प्रोड्यूस होता है। ये किस तरह होता है कि हमारा जो नॉर्मली डब जो साउंड होता है, जो हमारा पल्मोनिक और जो एओर्टिक वाल है वो क्या होंगे, वो हमारे क्लोज होंगे। क्या होंगे, क्लोज होंगे नॉर्मली, वो सेम ही जो है ना, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि स्त्री साउंड में, उसी तरह ही डब साउंड में पल्मोनरी और एओर्टिक वाल क्लोज होंगे, उनका साउंड जो है ना हमारा डा आएगा, डब आएगा, ठीक है। उसके बाद जो है ये, लेकिन जो डायस्टोल के पीरियड में होता है, ये जो स्त्री साउंड होता है ये डायस्टोल के पीरियड में होते हैं। डायस्टोल के पीरियड दो होते हैं, एक होता है हमारा अर्ली पीरियड में, अर्ली पीरियड में एक होता है हमारा जो इसका एंड पीरियड, लास्ट वाला एंड पीरियड। तो अर्ली पीरियड में जो हमने कहा था जो S3 साउंड जो अर्ली पीरियड में प्रोड्यूस हो रहा था डायस्टोल के, और जो एंड पीरियड में होगा वो हमारा S4 साउंड प्रोड्यूस होगा। वो किस तरह, कि जो डब साउंड है वो क्लोज होगा, ये पल्मोनरी एओर्टिक वाल्व जो है हमारे क्लोज होंगे, तो हमारा जो डब साउंड प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो उसके बाद जो है जैसे ये जो है ना हमारा, जैसे लब से पहले, मतलब लब जो साउंड है वो कब प्रोड्यूस होता है, वो प्रोड्यूस तब होता है जब एट्रियो वेंट्रिकल वाल्व क्लोज होते हैं। इन क्लोज वाल्व होने से पहले, जब हमारा एट्रिया क्या करते हैं, एट्रिया क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट करते हुए ये ब्लड जो है एट्रिया में जो होता है, वो एक्स्ट्रा जो ब्लड पुश करता है हमारे इसमें वेंट्रिकल में। एट्रिया जो है ब्लड कॉन्ट्रैक्ट करके हमारा ब्लड पुश करेगा किसमें, वेंट्रिकल में। जो एक्स्ट्रा ब्लड वेंट्रिकल में पुश कर रहा है, तो ये जो साउंड मतलब प्रोड्यूस होता है, एक्स्ट्रा ब्लड जो फोर्स से जो है ना पुश करेगा हमारा एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करके, तो ये जो साउंड एक सुनाई देता है हमारा S4 साउंड। एक प्रेशर के साथ जो है ये वेंट्रिकल में जाता है। तो क्योंकि जब S3 साउंड प्रोड्यूस हो रहा था उसमें जो है एट्रिया कांटेक्ट नहीं करते, एट्रिया जो है उस रिलैक्स थे, ठीक है, नॉर्मली पैसिवली ब्लड आ रहा था, वेंट्रिकल्स को जो है ना हिट कर रहा था ब्लड, तब जो है ना वाइब्रेट कर रहे थे आवाज, तब S3 साउंड जो है प्रोड्यूस हो। अब जो क्या है एट्रिया जो है एक्स्ट्रा ब्लड जो है ना कॉन्ट्रैक्ट करके वो ब्लड पुश कर रहा है वेंट्रिकल में। तो वेंट्रिकल का जो पुश करना, वो फोर्स जो लगा रहा है एट्रिया, उसको कहते हैं। फिर जो है ना हमारे एट्रिया जो एट्रियो वेंट्रिकल वाल्स होते हैं वो क्लोज होता है, लेकिन उससे पहले वाल्स क्लोज होने से पहले हमारा एक साउंड जो होता है प्रोड्यूसर है, जिसको कहते हैं टा लबडा, टा लब डब, इस तरह साउंड प्रोड्यूस होता है। तो ये थे हमारे जो है ना जो है साउंड से एक्स्ट्रा जो है ना हमारे साउंड से जो एबनॉर्मल थे। अब हम जो है ना ये इसकी और जो है ना एक सिंबल होती है, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह जो है ना S4 साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। कि वो जो वेंट्रिकल्स होते हैं स्टिफ मतलब सख्त हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, वेंट्रिकल क्या होते हैं, ये देख रहे हैं कि ना ब्लड जो है ना एट्रिया से, ये देख रहे हैं ब्लड एट्रिया से, एट्रिया क्या कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट करके ये ब्लड जो है ना किसमें, वेंट्रिकल में पुश हो रहा है। तो देख रहे हैं कि हमारा जो एट्रिया वेंट्रिकल जो है वो क्या हो रहे हैं, स्टिफ हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, स्टिफ हो रहे हैं, सख्त हो रहे हैं, मतलब जो है रिलैक्स नहीं हुए ये जो है ना, इसी अब इस टाइम में वेंट्रिकल जो है रिलैक्स नहीं हो रहे हैं, ठीक है। अब जो है ना क्या होगा कि स्टिफ होगा, तो ये एक साउंड प्रोड्यूस करती है, S4 साउंड प्रोड्यूस करती है। क्योंकि रिलैक्स नहीं होता है, कि इसको जो है ना प्रेशर एक बनाना होता है, एओर्टा जो एओर्टिक में जो ब्लड इसको पुश करना होता है, जो पल्मोनरी आर्टरी में पुश करना होता है, तो इसके जो है ना अगेंस्ट ये एक प्रेशर जनरेट करती है।
तो स्टिफ जो होना है, जिस तरह मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, जिस तरह हाइपरट्रॉफी जो मसल्स होती हैं, फॉर एग्जांपल जो वेंट्रिकल्स होते हैं, वेंट्रिकल में क्या होता है कि जो हमारी हार्ट की जो साइज होती है, हार्ट की जो मसल्स की साइज होती हैं वो इंक्रीज हो जाती है। ये देख रहे हैं कि वेंट्रिकल की जो साइज हो, ये इंक्रीज हो रही हैं, तो स्टिफ हो रहे हैं, तो ये जो है ना एक साउंड प्रोड्यूस करते हैं, S4 जिसको कहते हैं। तो ये जो है ना हमारे, फिर जो जैसे प्रोड्यूस में, तो हमारा जो एक साउंड, ये जो है ना हमारे वाल्स क्लोज हो जाते हैं। इस क्लोज वाल से पहले ये साउंड प्रोड्यूस होता है S4, जिसको कहते हैं टा लबडा। तो ये हमारे जो है ना, इसके जो है S4 के जो व्हीकल एक साइन होती है जिसको कहते हैं प्रेशर ओवरलोड। उसमें क्या था, वॉल्यूम ओवरलोड। उसमें जो था हमारा वॉल्यूम ओवरलोड था, और इसमें क्या है, वॉल्यूम ओवरलोड था। S3 साउंड में क्या था, वॉल्यूम ओवरलोड हो रहा था। इसमें क्या हो रहा है, प्रेशर ओवरलोड हो रहा है। S4 साउंड में क्या हो रहा है, प्रेशर ओवरलोड रहा है। जो बंदे जो है ना सभी हाइपरटेंशन होते हैं, ये उसमें होता है। तो ये था जो है ना हमारे साउंड। और उसके अलावा जो है ना, इन साउंड के अलावा S3 और S4 साउंड के अलावा कुछ हमारे पास होते हैं हर्ट मर्मर्स। अब हर्ट मर्मर क्या होता है, हर्ट मर्मर जो है ऐसा ब्लड जो नॉर्मली जो हमारे हार्ट में क्या होता है, ब्लड स्मूथली जो है ना फ्लो होता है। नॉर्मली हमारा जो ब्लड होता है, वो जो मसल्स हार्ट में जो मूव करता है, वो स्मूथली स्मूथ मूव करता है। मतलब उसका जो कोई भी जो है ना स्मूथ मूव करता है। तो ये जो है ना, अब जो है हार्ट मर्मम क्या हो गया, वो ब्लड फ्लो जो है ना रफली फ्लो करेगा। मतलब एक उसको फोर्स लगानी पड़ेगी, रफली जो है ना इसको फ्लो करना पड़ेगा, रफ फ्लो होगा उसका। तो उसको कहते हैं हार्ट मसल, जिसको फोर्स लगाना। टर्बुलेंट की मीन्स मतलब एक फोर्स लगाना, फोर्स लगा के जो है ना एक साउंड प्रोड्यूस होता है। फोर्स लगा के जो है ना ब्लड फ्लो होना हार्ट के अंदर, उसको कहते हैं हार्ट मर्मर्स। अब ये जो है ना, कुछ हार्ट मर्मर के ग्रेड्स होते हैं। तो उनके जो ग्रेड्स होते हैं 1 से लेकर 6 होते हैं। तो कुछ साउंड होते हैं जो स्लाइटेस्ट जो पॉसिबल मर्मर होते हैं, कुछ जो होते हैं मॉडरेट होते हैं, कुछ जो है 6 जो होते हैं, जो स्टेथोस्कोप ना रखने से जो है ना हमारे हार्ट की साउंड सुन सकते हैं हम। ठीक है, ये जो है ना एक नॉर्मली होते हैं साउंड, ये नॉर्मल नहीं होते हैं हार्ट मर्मर्स। तो अब जो है ना इनको वन बाय वन देखते हैं किस तरह जो है ना ये साउंड प्रोड्यूस होता है। सबसे पहले जो है ना, जो हमारे चाइल्ड होते हैं, चाइल्ड जो होते हैं, ठीक है, जो बच्चे होते हैं, उनमें क्या होता है, नॉर्मली जो होता है, हार्ट जो होती है क्या होती है, हेल्दी होती है। हार्ट क्या होती है, चाइल्ड में हेल्दी होती है। तो हेल्दी होने का मकसद ये है कि उन जो चाइल्ड होते हैं उनके जो हेल्दी हार्ट जो होती, उनकी जो वाल्स होंगी, हार्ट की जो वाल्स होंगी चाइल्ड की, वो थिन होंगी। क्या होंगी, थिन होंगी, थिक नहीं होंगी, वो थिन होंगी। तो जैसे जो है ना एक परफेक्टली जो है ना एक चाइल्ड की हार्ट है, उनकी जो वाल्स थिन है, अब जैसे जो है ना ब्लड उस हार्ट में फ्लो कर रहा है, तो उस थिन वाल्स में जो है ना ब्लड जैसे रश करता है, मतलब जैसे फ्लो हो रहा है, तो वो वाल्स थिन जो है वो वाइब्रेट करती हैं। क्या करती हैं, वाइब्रेट करती हैं। थिन वाल्स को जैसे ब्लड जो है मूव करता है, तो वो जो वाल्स होती हैं वो वाइब्रेट करेंगी। एक जो है ना हमें साउंड सुनाई देता है, जिसको कहते हैं इनोसेंट इनोसेंट जो है हर्ट मर्मर्स जिसको कहते हैं। इसका एक मिसाल है स्टिल मर्मर, जो है ना एक जो है ना चाइल्ड में होता है स्टिल मर्मर जो होते हैं। अब ये जो है ना साउंड जो है डिसअपियर तब होता है जब चाइल्ड जो है ना अपनी मतलब जो है ना एज, जैसे वो ओल्डर हो जाएंगे, मतलब जो है ना एडल्ट में वो जो है ना हो जाएंगे, एडल्ट हो जाएंगे या ओल्डर हो जाएंगे, तो उनकी जो वॉल्स होंगी वो थिक हो जाएंगे, तो ये साउंड उसका खत्म हो जाएगा। मतलब इनोसेंट जो हर जो मर्मर्स होते हैं, ये उनके खत्म हो जाएंगे। ये नॉर्मली होता है, वैसे ये एबनॉर्मली साउंड नहीं है। ये जो मरमर है, ये हमारे बच्चों में नॉर्मली होता है, क्योंकि थिन वॉल्स होती हैं उनकी, वाइब्रेट करती हैं ब्लड से, तो इसीलिए उनका साउंड प्रोड्यूस होता है। अब जो इनका जो मिसाल है, स्टिल जो मरमर होता है, स्टिल मरमर जो होता है, जो हमारे यंग चिल्ड्रेन होते हैं उसमें स्टिल जो मरमर होता है वो कॉमन होता है।
ये कहाँ पे सुनाई देता है? ये हमारे जो फोर्थ इंटरकॉस्टल जो स्पेस होती है, फोर्थ इंटरकॉस्टल जो स्पेस होती है, मतलब फोर्थ और फिफ्थ रिब के दरमियान जो है स्पेस होती है, उसमें हमें सुनाई देता है। ये हमारे नॉर्मल होते हैं। बाकी जितने भी मरमर्स होते हैं वो उसके साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है। अदर्स मरमर जो होते हैं उनके साथ जो है ना कोई प्रॉब्लम होता है। अदर्स मरमर्स के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है, लेकिन ये जो मरमर होते हैं ये नॉर्मली होते हैं। अब जो है पढ़ेंगे सिस्टोलिक मरमर। ये जो हार्ड मरमर के पहले हमने पढ़ा कि बच्चे में जो इनिशियल हार्ड मरमर होंगे उसके जो मिसाल मैंने आपको पढ़ाया स्टिल मरमर। अब जो हम पढ़ेंगे सिस्टोलिक मरमर। अब सिस्टोलिक मरमर जो साउंड होता है वो किस तरह हमें सुनाई देता है? सिस्टोलिक जो मरमर होता है वो उसका जो साउंड होता है लब हुश डब, इस तरह साउंड होता है। लब हुश डब, इस तरह साउंड उसका जो होता है, मतलब S1 और S2 साउंड के दौरान जो है एक सिस्टोल पीरियड के दौरान हुज जो है एक साउंड एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होता है। अब हुज साउंड प्रोड्यूस होने से प्रोड्यूस जो हो रहा है इसको हम देखेंगे कि ये हुज साउंड किस तरह जो है ना प्रोड्यूस हो रहा है हर्ट में। क्योंकि नॉर्मली तो हमारा जो है लब डब होता है। अब जो है ना हुश जो है ना ये एब्नॉर्मली साउंड है। तो अभी हम इसको जो है डिस्कस करेंगे कि किस तरह ये हुश हो रहा है। तो नॉर्मली क्या होता है कि हमारे जो है ना दो, एक याद रखें कि इन वाल्स एब्नॉर्मली प्रोड्यूस होने की जो काजेज होती हैं, एब्नॉर्मली जो वाल्स इनके जो काजेज होते हैं वो फोर काजेज मेन होते हैं। फोर जो मेन काजेज होते हैं इन सिस्टोलिक मरमर प्रोड्यूस होने का। उनके जो दो होते हैं स्टीनोसिस होते हैं और दो होते हैं रिगर्गिटेशन। स्टीनोसिस क्या होती है? जो फॉर एग्जांपल हमारा जो एओर्टिक वाल है या हमारा जो है पल्मोनरी वाल है, ठीक है, ठीक है, ये जो है ना जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये ब्लड जो है पुश आउट करता है। नॉर्मली जो है ना वो पल्मोनिक वाल एओर्टिक वाल ओपन होते हैं मुकम्मल तौर पे जो है ना। अब इस टाइम में क्या होगा स्टेनोसिस में कि वो जो वाल्स होते हैं वो सही तरह से ओपन नहीं होते हैं। मतलब कुछ ओपन होता है, कुछ जो है ना ओपन नहीं होता है। जिस तरह देखें कि ये जो है ना, ये देखो यहाँ पे, तो ये जो है ना सही तरह से ये ओपन नहीं हुआ है, सही तरह से ओपन नहीं। तो इसको कहेंगे स्टीनोसिस। स्टीनोसिस में नेरोइंग ऑफ किसी भी चीज का नेरो होना, ठीक है। तो एओर्टिक वाल का या पल्मोनिक वाल का नेरो हो गया यहाँ पे। तो इसको जो है ना, और जो होते हैं रिगर्गिटेशन, ये हमारे के टू काजेज हो गए यहाँ पे स्टिनोसिस के, मतलब एक एओर्टिक के एक पल्मोनिक वाल के। और रिगर्गिटेशन जो होता है वो जो माइट्रल वाल्व होता है और ट्राइकस्पिड वाल्व होता है, ये किस तरह होता है? रिगर्गिटेशन की माइनिंग क्या होता है कि जब हमारे जो एट्रिया होते हैं ब्लड नॉर्मली किस में फ्लो करता है? वेंट्रिकल में फ्लो होता है। अब जब जो है ना अब जो वाल्स नॉर्मली जो होते हैं ये हमारे क्लोज हो जाते हैं। ये एट्रियल वेंट्रिकल्स जो वाल्व होते हैं, जो हमारे ट्राइकस्पिड थे, जो हमारे माइट्रल वाल्व थे, ये नॉर्मली क्लोज हो जाते हैं। अब रिगर्टेशन में क्या होता है कि ये हमारे ट्राइकस्पिड वाल्व और जो है माइट्रल वाल्व सही तरह से क्लोज नहीं होते हैं, सही तरह से ये क्लोज नहीं होते हैं। तो हमारा जो वेंट्रिकल में ब्लड होता है वो हमारा मूव करता है हमारा एट्रिया में, तो इसको कहते हैं रिगर्गिटेशन। जो ब्लड वेंट्रिकल से मूव करे एट्रिया में उसको कहेंगे रिगर्गिटेशन। तो इनके जो है सिस्टोल मरमर के जो है चार काजेज होते हैं। अब जो है ना हम डिस्कस करेंगे तो ये जो साउंड जो प्रोड्यूस हो रहा है लब हुश डब, अब हुश जो है किस तरह प्रोड्यूस हो रहा है वो मैं आपको बताऊंगा अभी। ये देखें कि स्टीनोस सबसे पहले जो है ना स्टीनोसिस जो होती है हमारी वो देखें। अब जो है फॉर एग्जांपल मैंने क्या बताया? हुश लब हुश डब, हुश डब ये साउंड हो रहा है। अब क्या है, लब तो साउंड जो है ना आ गया है, लब साउंड प्रोड्यूस हो गया है। अब डब साउंड से पहले ये साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। वो कैसे हो रहा है? देखें, ये जैसे जो है ना वेंट्रिकल हमारा क्या करता है, वेंट्रिकल हमारा कॉन्ट्रैक्ट करता है, लेकिन इससे पहले जो है ना ये क्या होता है कि हमारी जो ओपनिंग होती है एओर्टिक वाल की या हमारी पल्मोनिक वाल की, इस ओपनिंग को रेजिस्ट करते हैं। स्टीनोसिस क्या होती है? रेजिस्ट होती है, मतलब कुछ खुला होता हुआ है, कुछ जो है क्लोज सही तरह से, मतलब जो है ना ये ओपन नहीं होता है। तो इस नॉर्मली जो ब्लड फ्लो होता है वो, मतलब कंप्लीटली ब्लड फ्लो जिस तरह पुश होता है तो उस तरह जो है नॉर्मली। अब एबनॉर्मली जो है ना ब्लड कुछ जो है ना पीछे आएगा, ठीक है,
तो हार्ट को क्या करेगा, हार्ट जो वेंट्रिकल जो होंगे हार्ट के, वो जो है ना एक एक्स्ट्रा जो है ना साउंड प्रोड्यूस किस तरह करवाते हैं। तो इस ओपनिंग को, ये जो रेजिस्ट, ये जो ओपनिंग होगी ये रेजिस्ट होगी, मतलब जो है ना कुछ ओपनिंग खुली होगी, कुछ ओपनिंग खुली क्लोज होगी। तो इजेक्शन क्लिक्स थे, इजेक्शन जो क्लिक होती है, इजेक्शन क्लिक का मकसद क्या होता है कि जब हमारा वेंट्रिकल ने क्या किया, ब्लड को बाहर जो है पुश किया, ब्लड को जब बाहर पुश किया, तो इसको कहते हैं इजेक्शन क्लिक। इजेक्शन क्लिक में क्या होता है कि वेंट्रिकल को एक ज्यादा जो है ना साउंड एक एक ज्यादा जो है ना ब्लड जो है ना हमारा पुश करना होता है। क्यों पुश करना होता है? क्योंकि ओपनिंग ओपनिंग जो होती है, ओपनिंग जो है ये जो ओपनिंग है ये स्मॉल ओपनिंग है, मतलब एक नैरो ओपनिंग है। क्या होती है? स्मॉल ओपनिंग है। ओपनिंग जो है नॉर्मली इसकी जो है नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल ओपनिंग है, स्टीनस हो गई है, नैरो हो गई है एओर्टिक वाल्व की। इसमें जो है एक ज्यादा आपको ब्लड इंजेक्ट करना पड़ेगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करके एक ज्यादा ब्लड जो इंजेक्ट करेगा, तो ये जो एक प्रेशर वाला जो साउंड प्रोड्यूस होता है, इसको कहते हैं हम सिस्टोलिक मरमर। इस साउंड का जो टाइप, ये जो साउंड देता है हमारे, इस साउंड के नाम होता है क्रीशेंडो डी क्रेशेंडो। क्रीशेंडो, क्रीशेंडो डी क्रेशेंडो इसका नाम होता है मरमर का, जो नॉर्मल होता है। क्रिशेंडो डी क्रिशेंडो, ये इसका जो है ना मरमर का नाम होता है। ये हमारे जो है ना सिस्टोलिक मरमर में आता है। तो ये थे हमारे सिस्टोलिक मरमर में। अब जो ये इजेक्शन क्लिक जैसे होती है, तो ये एक इसको जो है ना प्रेशर ज्यादा लगाना पड़ता है, एक इंक्रीज जो है फोर्स लगाना पड़ता है, इंक्रीज जैसे फोर्स लगाना पड़ता है तो एक साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, उस साउंड को कहते हैं मरमर, जो एबनॉर्मल होता है। अब जो है ना, फॉर एग्जांपल ये जो है ना स्टीनोस जो होती है, ये जैसे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, वेंट्रिकल ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट किया, कॉन्ट्रैक्ट करने से वो जो है ना वो शॉर्ट इस स्मॉल ओपनिंग में से ये क्या करेगा, ब्लड को स्क्यूज करेगा, मतलब ये करेगा, पुश करेगा। तो वो जो पुश करना होता है, एक लाउडर साउंड जो है ना हमारा प्रोड्यूस होता है। क्या होता है? लाउडर साउंड हमारा प्रोड्यूस होता है। तो वो जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो क्रिशेंडो डिक्रिशेंडो मरमर होता है। तो उसका साउंड जो है ना लब, ये जो है ना लब हुश डब इस तरह का साउंड प्रोड्यूस होता है। अब दूसरे जो होते हैं, ये हमारे हो गए स्टीनोसिस के। स्टीनोसिस का साउंड जो है प्रोड्यूस क्या होता है, उसमें होता है क्रिशेंडो डिक्रेशेंडो, लेकिन एओर्टिक और पल्मोनिक वाल में। अब जो है ना हमारा रिगर्गिटेशन, ये क्या होता है कि होलो सिस्टोलिक एक मरमर होते हैं। क्या होते हैं? होलो सिस्टोलिक एक मरमर होते हैं, जिसमें क्या होता है कि माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व सही तरह से क्लोज नहीं होते हैं। मतलब फॉर ये जो है हमारा सेम ही लब और लब हुश जब ये इसी पीरियड ना इसी पीरियड में आते हैं, लब हुश जब यही साउंड प्रोड्यूस होता है, लेकिन इस साउंड को जो होता है होलो सिस्टोलिक मरमर कहते हैं। ठीक है, रीगेट मतलब जो है ना सिस्टोल के दौरान, सिस्टोल जो पीरियड है, उस सिस्टोल पीरियड के दौरान जो हमारा ब्लड मूव हो रहा है वेंट्रिकल से हमारा एट्रियम, ये देख रहे हैं कि ये हमारा वेंट्रिकल है, ये हमारा एट्रिया है। तो ये जो वाल है सही तरह से क्लोज नहीं हुआ है, ये ओपन हुआ है। तो अभी जो है ना इस वाल से ब्लड जो है मूव कर रहा है हमारे एट्रिया की तरफ। तो ये जो है ना हमारे सिस्टोल के पीरियड के दौरान ये मूव कर रहा है, ब्लड फ्लोइंग फॉर द ड्यूरेशन ऑफ सिस्टोल, सिस्टोल के ड्यूरेशन के दौरान ये ब्लड मूव कर रहा है, तो इसको कहते हैं होलो सिस्टोलिक मरमर, चाहे वो माइट्रल वाल्व में हो चाहे वो डायकस्पिड वाल्व में हो। अब जो है ना एक चीज जो है डिफरेंट करती है कि ट्राइकस्पिड वाल्व जो है ना माइट्रल वाल्व से थोड़ी सी एक जो है ना एक और साउंड ज्यादा जो है लाउडर होता है ट्राइकस्पिड का। वो किस तरह होता है कि ट्राइकस्पिड वाल्व की एक जो है ना कार्वालोस साइन होती है। कार्वालोस साइन किसको कहते हैं कि जब आप इनहेल करते हैं, क्या करते हैं, आप इनहेल करते हैं यानी इंस्पायर करते हैं, इंस्पायरेशन में जब होते हैं, तो आप जो है एक हमारी जो डायफ्राम मसल्स होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करती है। जब आप इनहेल करते हैं तो डायफ्राम मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है। जैसे मसल ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो वो मसल जो है हमारी डाउन हो जाती है, मतलब लोअर साइड पे मूव करती है, लोअर साइड पे डाउन हो जाती है, एब्डामन की तरफ जो है ना हो जाती है, एब्डामन की तरफ ये मूव करती है। तो एब्डामन की तो एक जो है ना एब्डाम कॉन्ट्रैक्ट करके डायफ्राम ने एक नेगेटिव प्रेशर जो है ना चेस्ट कैविटी में जनरेट करती है। चेस्ट कैविटी में एक नेगेटिव प्रेशर जनरेट करती है, जो नेगेटिव प्रेशर क्या करेगा
वो जो है ना वीनस ड्रेनेज को ज्यादा लेके आएगा हमारा राइट एट्रियम में। तो राइट एट्रियम में जैसे ब्लड जो है ना आएगा, तो ऑलरेडी पहले क्या हो रहा था कि वेंट्रिकल से ब्लड जो है ना, राइट वेंट्रिकल से ब्लड मूव हो रहा था राइट एट्रियम में। तो ऑलरेडी वैसे और ब्लड आएगा तो एक ज्यादा जो है ना हमारा साउंड जो है ना ज्यादा लाउडर होगा, ज्यादा जो है नॉइजी सुनाई देगा हमें। तो इसको कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल रिगर्गेटेशन। एक कार्बालोसाइन होती है जिसमें जो इनहेलेशन के साथ जो है पेशेंट जो है आते हैं, तो उनका जो है ना नेगेटिव प्रेशर एक बनता है। जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है डायफ्राम, तो वो जो है मूव करती है एब्डोमेन की तरफ, तो एक वीनस ब्लड जो है ज्यादा आता है। तो ये हमारी थी माइट्रल वाल्व की जो है रिगर्गेटेशन। और जो हमारा माइट्रल वाल्व होता है सेम ही, वो था हमारा ट्राइकस्पिड वाल्व की रिगर्गेटेशन। अब जो है ना माइट्रल वाल्व की रिगर्गेटेशन जो होती है, ये क्या होती है, इसमें क्या होता है कि ये जो इसकी मोस्ट जो कॉमन होती है माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स होता है। अब प्रोलेप्स क्या होता है कि प्रोलेप्स जो होता है वो हमारा, वो नॉर्मल जो वाल होती है, नॉर्मल क्या होते हैं वाल जो होते हैं माइट्रल वाल, वो अपनी पोजीशन पे होता है, एक नॉर्मली पोजीशन में होता है। अब जो है ना प्रोलेप्स क्या क्या होना है, एबनॉर्मल पोजीशन पे जाना, एबनॉर्मल पोजीशन पे जाना। ठीक है। अब ये देख रहे हैं कि अब जो लेफ्ट वेंट्रिकल में क्या है, ब्लड आया है, और राइट एट्रियम, राइट लेफ्ट जो है लेफ्ट एट्रियम में क्या है, ब्लड आ रहा है। ठीक है। अब देखें क्या हो रहा है कि जो हमारे क्वाड्रेट टेंडिना होती हैं, जो हमारी पेपिलरी मसल्स होती हैं, वो वीक हो जाती हैं। ठीक है। वो सही तरह से काम नहीं करती हैं, तो हमारा जो ये हमारा ब्लड फ्लो करता है और लेफ्ट एट्रियम की तरफ, तो ये एक साउंड प्रोड्यूस होता है होलोसिस्टोलिक मरमर की तरह। होलोसिस्टोलिक मरमर इसमें जो है आता है। अब जो माइट्रल वाल, अगर जो है माइट्रल वाल की सवियर जो है ना, सवियर माइट्रल वाल प्रोलेप्स हो जाए, तो हमारे जो माइट्रल वाल के जो प्रोलेप्स, ये जो हमारे कष्ट होते हैं, ये देख रहे हैं कि जो इनके जो है ना कष्ट क्या होते हैं, जो हमारे लीफलेट होते हैं, वो सही तरह से क्लोज नहीं होते हैं। तो क्लोज नहीं होते हैं तो हमारा जो वेंट्रिकल होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड हमारा जाएगा राइट लेफ्ट एट्रियम में। तो नॉर्मली जो ब्लड आ रहा था ना लेफ्ट वेंट्रिकल में लेफ्ट एट्रियम से, तो अब जो है ना ब्लड जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट एट्रियम में। तो एक जो है ना ये हमारा ब्लड जो एक ये साउंड जो प्रोड्यूस करता है, सिस्टोलिक जो होता है, सिस्टोलिक पीरियड जो होता है हमारा, वो मुकम्मल होगा। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अब मिसाल के साथ समझा रहा हूँ अभी। अब जो है लेट सिस्टोलिक ये साउंड प्रोड्यूस होता है। लेट सिस्टोलिक मीन मतलब सिस्टोलिक के बाद, लेट सिस्टोलिक मरमर जिसको कहते हैं। अब जो है ना हमारा क्या हो गया है कि सिस्टोलिक ने क्या है, सिस्टोल जो पीरियड है वो कंप्लीट हो गया है, उसके बाद जो है ये साउंड प्रोड्यूस होता है। उसके बाद ये हमारा साउंड प्रोड्यूस होता है, इसीलिए हम इसको कहते हैं लेट सिस्टोलिक मरमर। तो सिस्टोलिक पीरियड क्या है, मतलब वेंट्रिकल ने पुश आउट किया है इसमें स्टीनोसिस में। इसमें के बाद जो है हमारा बाद में एक जो है हमारा ये जो ब्लड मूव करता है हमारा किसमें, लेफ्ट एट्रियम में, तो इसको कहते हैं लेट सिस्टोलिक मरमर। तो ये जो है ना क्लिक के बाद, इजेक्शन क्लिक के बाद एक प्रोड्यूस होता है साउंड, इजेक्शन क्लिक, जो हमारा वेंट्रिकल ब्लड को पुश आउट करता है एओर्टा में, उसको कहते हैं क्लिक, इजेक्शन क्लिक। उसके बाद ये साउंड प्रोड्यूस होता है लेट सिस्टोलिक मरमर। अब जो है ना कुछ हम देखेंगे कि माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स क्या होती है, स्क्वाटिंग आफ्टर स्क्वाटिंग क्या होती है। अब ये जो है मैंने आपको पढ़ाया कि लेट सिस्टोलिक मरमर में आता है। ठीक है। जो अभी पढ़ाया इस तरह का जो है ना आपको साउंड दिखेगा, ये क्लिक जो है ना, क्लिक के बाद ये हमारा साउंड प्रोड्यूस होता है, मतलब लब हुश डब, इस तरह साउंड प्रोड्यूस। अब जो है ना स्क्वेटिंग क्या होता है, स्क्वेटिंग उसको कहते हैं कोई पेशेंट जो है, पेशेंट क्या हुआ है, बैठा हुआ है, जमीन पे बैठा हुआ है, तो वो क्या करता है, वो जो है ना वीनस ड्रेनेज, जब बैठा होता है तो उसकी जो वीनस ड्रेनेज होती है वो ज्यादा आती है हमारी राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम में ज्यादा आएगी, तो हमारे जो वेंट्रिकल्स में भी जो है ना, लेफ्ट वेंट्रिकल में भी ज्यादा एक ब्लड आएगा। तो जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल में ज्यादा ब्लड आएगा, तो उसकी जो क्लिक होगी वो शार्ट, मतलब शार्ट होगी क्लिक, मतलब जो है ना उसको ब्लड जो है ना वो सिस्टोलिक जल्दी जो है वो पुश आउट करेगा। तो उसकी जो है ना क्लिक शार्ट होगी एक, मरमर उसका जो है शार्ट होगा एक, मतलब जो है ना उसका लॉन्ग नहीं होगा। अगर बंदा कोई क्या है, खड़ा हुआ है,
तो उस खड़ा होने में के ब्लड जो होता है, वीनस ड्रेनेज कम आती है। वीनस ड्रेनेज क्या होती है? कम आती है। वीनस ड्रेनेज क्या होती है? कम आती है। तो कम आने का मतलब लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल में कम आ रही है ब्लड, तो जो है ना उसको, उसका जो मर्मर होता है वो जो है ना लॉन्ग लॉस जो है उसको जो है ना, मर्मर उसका जो है ना एक लॉन्ग हो जाता है। ठीक है। तो ये हमारी थोड़ी सी जो है पॉइंटें थी। स्टार्टिंग देखें, स्टार्टिंग कोई बंदा पेशेंट पेशेंट जो है ना बैठा हुआ है, तो उसके जो वीनस रिटर्न ज्यादा होता है, तो हमारे जो वेंट्रिकल होते हैं ज्यादा ब्लड से फिल हो जाते हैं। तो वो जो है ना लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे ज्यादा ब्लड उससे फिल हो रहा है, तो वो जो लीफ लेट है, जो हमारे माइट्रल वाल है, वो जो है ना उनको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है हमारा एट्रियम में। तो वो जो है ना एक शॉर्ट जो मरमर प्रोड्यूस करते हैं, जो ज्यादा मतलब जो है फोर्स लगाना पड़ता है उसको, तो एक शॉर्ट मरमर प्रोड्यूस होता है। अगर कोई बंदा खड़ा हुआ है, तो उसका जो वीनस रिटर्न है वो कम आ रहा है, तो वेस्ट वेंट्रिकल जो है स्मॉलर हो रहा है। ठीक है। तो स्मॉलर तो जो है हमारे वेंट्रिकल के जो माइट्रल जो वाल है, वो क्या हो रहा है, वो पहले से ही जो है ना उसको ब्लड को पहले से ही फोर्स कर रहा है, तो उसका जो मरमर है वो लॉन्ग जो है ना हो रहा है। तो ये अब ये थी हमारी जो है ना थोड़ी सी टॉपिक। अब जो हम पढ़ेंगे हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्ट कार्डियोमायोपैथी, कार्डियोमायोपैथी। अब ये क्या होते हैं? ये भी जो है ना एक सिस्टोलिक मरमर का टाइप होता है, मतलब क्रीशेंडो डिक्रीशेंडो टाइप मरमर का टाइप होता है। इसको कहते हैं इंटरवेंट्रिकुलर सिप्टम ग्रोज। ये किस तरह होता है कि ये देखें, मैं आपको दिखा रहा हूँ पिक्चर के साथ। अ, अब ये ऐसा होता है, इस तरह होता है कि हमारे जो मसल्स होती हैं ना हमारी, वो क्या होती हैं, वो लार्ज हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? लार्ज होती हैं। उनकी जो साइज होती है वेंट्रिकल में, जो मसल्स की जो साइज होती है वो लार्ज हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? लार्ज हो जाती हैं। तो लार्ज जैसे हो जाती हैं, तो हमारे पहले इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम क्या होता है, ये हमारे क्या है, वेंट्रिकल है। तो वेंट्रिकल जो ये जुड़े हुए हैं इसको कहते हैं इंटरवेंट्रिकुलर सिस्टम सेप्टम। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम इसको कहते हैं। तो ये जो हमारी मसल्स होती हैं ये हमारी साइज में बढ़ जाती हैं, साइज में बढ़ जाती हैं। अब जो ये मरमर जो होता है, मरमर जो है ना यहाँ पे ज्यादा जो है ब्लड जैसे आएगा वेंट्रिकल में से, तो ब्लड जो है ना ये ज्यादा रश करेगा इसके साथ। तो जैसे इसको जो है ना बाहर मतलब पुश आउट करना होता है, तो ज्यादा जो है ना एक रश करता है इस वाल के साथ। मतलब क्योंकि ये जो है ना ऑब्स्ट्रक्ट है, क्योंकि इसकी साइज बढ़ रही है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल छोटा हो रहा है, तो मतलब इसकी जो है साइज जो है ना वेंट्रिकल की कम हो रही है, तो उसको ब्लड ज्यादा और साइज कम होना, प्रेशर ज्यादा होता है, तो इसको जो है साउंड प्रोड्यूस होता है, फोर्स जो करना पड़ता है, तो वो जो फोर्स साउंड प्रोड्यूस करता है उसको कहते हैं जो है क्रीशेंडो डिक्रेशेंडो। एक ये भी सिस्टोलिक मरमर का टाइप होता है। ये भी जो है ना लब हूच डब में आता है। तो सेम इसी तरह जो है ना कुछ होते हैं, ये देखिए मैं आपको बता रहा हूँ और भी जो है कि ऑब्स्ट्रक्शन जो है ना किस तरह होती है। इंटेस्टिनरी चेंजेस जो है ना डिपेंडिंग ऑन हाउ मच ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्ट्रक्शन किस तरह होती है कि कोई भी अगर पेशेंट जो है बैठा हुआ है, तो बैठा हुआ है तो उसकी जो वीनस ड्रेनेज होती है वो ज्यादा आ जाती है राइट एट्रियम में। तो वाइट राइट एट्रियम में जैसे ज्यादा आएगी वीनस ड्रेनेज, तो हमारी जो है ना सिस्टमिक वेस्कुलर जो रेजिस्टेंस होती है वो ज्यादा हो जाती है। अब सिस्टमिक वेस्कुलर रेजिस्टेंस क्या होती है, जो हमारी बॉडी में जितनी भी वेजल्स हैं ना वो हमारी कंस्ट्रक्ट हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? कंस्ट्रक्ट हो जाती हैं।